हेलो एवरीवन। काली संडे थिला तो पिलामानक डिमांड रे मु गुपचुप बनैथिली। गुपचुपर फिलिंग पे मु एठी आलू सिझा, मटर सिझा, पियाज और गुंड मसला सब नैथिली। खट्टा पानी पे तेंतुली, जलजीरा, चाट मसला नैथिली। गुपचुपटा मार्केट रू आनिथिली कारण ताको घरे बनैया बहुत टाइम दरकार, बहुत कष्ट भी। तो जिते पारिया पिलामानक आम घरे बनैकी ही किछि खुआइबा, कारण एमती रे बड़ हेले से बाहर जाके बाहर खाद्य निश्चित खाइबे। तो मु घरे से बनैकी चेष्टा करे खाइबा देवाई। तो पिलाମାନଙ୍କୁ ଏଠି ଗୁପଚୁପ୍ ବହୁତ ଭଲ ଲାଗୁଥିଲା। ସେମାନେ ଏନ୍ଜୟ କରି ଖାଉଛନ୍ତି। ଆପଣଙ୍କର ସଣ୍ଡେ କେମିତି କଟିଥିଲା ଜଣାଇବେ। ଥ୍ୟାଙ୍କ ୟୁ।